So can you see those people? What they did, they just picked some wrappers from here and they just kept in their bag. उन्होंने अपने यहाँ से wrappers उठा के अपने बैग में रख लिए. I'm seeing shimmers in this long-lasting dream. I'm made up. One eternity later. Okay, so हम पहुँच गए रोहिदा फोर्ट के ट्रैक पे. अभी फोर्ट तो बहुत दूर है, यहाँ से ऊपर जाना है और हम आए हैं यहाँ से. यहाँ पे आने से पहले एक इंफॉर्मेशन सेंटर है नीचे जो आपका वेलकम करते हैं और टीका लगाते हैं और एक टीका लगाते हैं जो मैंने साफ कर दिया है. वॉशरूम पूछा था एक स्कूल में भेज. So there is no washroom here and you have to go in a school. वॉशरूम जाने को पूछोगे This तो side. एक स्कूल में भेज देंगे. Yes. जहाँ पे ताला लगा मिलेगा आपको. No one's tough when faced with time. We waste our lives lying we're fine. We step on knives to pass that time. We waste our lives lying we're fine. Lying we're fine. I'm guessing we have to go this way. शायद. Because this is going down, this is going up. So You have to go up. yeah, let's see. Time हो रहा है अभी मेरी इनविजिबल वॉच में. It's 10:30 right now. हम चले थे घर से 7:15 बजे राइट. So बीच में एक स्टॉप अराउंड 25 मिनट्स का प्लस 7 स्टॉप्स with lots of traffic and वो तो अच्छा ही हमारे पास बाइक थी तो इधर उधर थे साइड साइड निकल के हम आगे आ गए. नहीं तो अभी भी हम वहीं पे होते. सो हमें वहाँ पे जाना है वो ऊपर. ये जस्ट हम लोग ऑल द वे वहाँ नीचे से होके थ्रू आउट दिस ट्रेल यहाँ पे आए हैं. और ये जो ट्रेल है इट्स लाइक दिस. यहाँ से पैर नीचे चले जाएगा यहाँ से. ये देख रहे हो यहाँ से पैर नीचे चले जाएगा. यहाँ से स्टीप नीचे है. अगर पैर ज़रा सा भी इधर उधर हुआ सो इट्स डेंजरस. सो बी केयरफुल. बहुत ही शांति है यहाँ पे. सिर्फ कीड़ों की आवाज़ है और अजीब अजीब से फूल हैं भाई. बहुत अजीब अजीब फूल हैं. ये भी नेचर है. नेचर. So can you see those people?
Okay, so what they did, they just picked some wrappers from here and they just kept in their bag. उन्होंने अपने यहाँ से wrappers उठा के अपने बैग में रख लिए. वो ऊपर जा रहे हैं वहाँ पे. ये मैम है एक, उन्होंने वो जैसे वहाँ पे एक रैपर पड़ा हुआ है, उन्होंने उठाया और उन्होंने अपने बैग में रख लिया. सो दैट्स हाउ दे रिस्पेक्ट इंडिया. इंडिया में रहने के बाद हम लोग, यहाँ के लोग ये चीज़ करते हैं, दैट दे जस्ट थ्रो इट एंड जस्ट, यहाँ विमल और पता नहीं क्या क्या पड़ा हुआ है. और ये देखो, और वो लोग, सीखने वाली बात है. हाय पीपल, आई एम बैक. सो ये जो जगह है रोहिदा, राइट, सो यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट है. यहाँ पीछे जो आंटी जा रही है और वो पीछे जो कोऑर्डिनेशन सेंटर है ये यहाँ पर. सो वो लोग क्या करते हैं कि अगर आपका कुछ भी डिमांड है, कुछ खाना पीना है, तो वो यहाँ पे आपको बना के रखते हैं. तो वो गांव वालों से कांटेक्ट करते हैं और जो भी गांव वाला अवेलेबल होता है वो अपने घर से वो खाना बना के देता है और इस तरह उनकी इनकम आ जाती है और हमारा भी काम हो जाता है. सो दैट्स अ नाइस आइडिया यार, इंस्टेड ऑफ हैविंग अ होटल. हाँ, ऐसे सब अर्न कर सकते हैं और एक अच्छा रिलेशन भी रहेगा सबका. बस ये है कि आपको ऊपर से जब नीचे आ रहे हो फोर्ट से, तो वह उससे पहले आपको नंबर देते हैं. उस नंबर पे आप कॉल करके रखो कि आपको ये चीज़ की ज़रूरत है, तो वो तब तक खाना बना के रखते हैं. पूरा थाली वगैरह सब, नॉन वेज वेज और प्लस स्नैक्स वगैरह सब मिलता है यहाँ पे. कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह के लिए आपको थोड़ा गांव में अंदर कहीं जाना पड़ेगा. ई साइड विल शो यू व्हाट वी गेट. ओके, सो यहाँ पर गोदरेज का 2 रुपीज़ में मैंने पानी भरा है. ऑटोमेटिक आरओ लगा है. अच्छा काम किया है. दिस इज़ द मेन सेंटर पॉइंट. जब आप यहाँ पे पहुँचते हो, इस रोड से आते हो और ये सामने कोऑर्डिनेशन पॉइंट है. आप यहाँ से बात करके सब वो कोऑर्डिनेट करके आपको एक्सप्लेन कर सकते हैं कि यहाँ से दिस इज़ द वे टू गो टुवर्ड्स दैट फोर्ट अप राइट देयर. और यहाँ से भरने का आपको पानी. So that's it. Thanks for watching the video. This is Harnam signing off now. As always, if you enjoyed the video, you know what you have to do. Like, share and comment. Let me know in the comment section if you like it, any improvements, any suggestions. Stay tuned. I'll see you soon in the next video. Until then, stay strong and keep peace. ये मारने का साइन है. सीरियसली बता रहा हूँ. हाँ, नानी का भी करते हैं वैसे.